हेलो दोस्तों, जय श्री राम। आज हम बात करेंगे अपने शरीर में होने वाली सर्दी जुकाम और खांसी के बारे में। शहद। नंबर 1, शहद की चाय। शहद में गर्म पानी मिलाकर उसकी चुटकी चाय बनाकर पी जा सकती है। खांसी के लिए काफ़ी फायदेमंद हो सकती है। गीली खांसी व गले की खराश के लिए नमक गर्म पानी के गरारे करें। नमक पानी। नंबर 3, हल्दी का दूध दिन में 2 बार सुबह शाम लें। नंबर 4, अदरक के रस में काली मिर्च व शहद मिलाकर उंगली से चाटें, तुरंत फायदा होगा। अजवाइन की फंकी गर्म पानी से लें। खांसी जुकाम व पेट के विकार में काफ़ी फायदा हो सकता है। 1 चम्मच चाय की पत्ती में 1 चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच जीरा, 2 लौंग पाउडर बनाकर इसमें 2 छोटी इलायची, गुड़ या शक्कर डालकर पकाकर पीने से खांसी सर्दी जुकाम में लाभ हो सकता है। कई बार हमारे नहाने का भी फर्क पड़ता है। हम अगर गर्म पानी में नहा रहे हैं और उसके बाद बाहर आ रहे हैं तो बाहर ठंडा मौसम होने से हमें ठंड लग सकती है, खांसी सर्दी जुकाम हो सकता है। रात को अगर हम मुंह खोल कर सोते हैं और रात को अचानक हवा चलती है, ठंडी हवाएं चल सकती हैं, उससे भी हमारे को सर्दी और जुकाम हो सकता है, ठंड लग सकती है, छींकें आ सकती हैं। गर्मियों में अक्सर क्या गलती करते हैं कि ठंडे पानी में नहाते हैं, पसीना या वो गर्मी ज़्यादा होने की वजह से सारा बदन पसीने से गीला रहता है और हम उस समय ठंडे पानी से नहाकर बाहर आते हैं जैसे ही, या ट्यूबवेल में नहाते हैं बहुत से लोग, तो उससे एकदम पसीना आ जाता है। हम जैसे ही नहा के बाहर आएंगे हमारा शरीर पसीने से भीग जाएगा और हमारे को तबीयत हमारी एकदम से ख़राब हो सकती है। गर्मियों में अगर हम गर्म पानी का इस्तेमाल करें नहाने के लिए तो अधिक लाभदायक हो सकता है। सर्दियों में हल्का गर्म पानी और गर्मियों में नॉर्मल गर्म पानी से नहाने से कभी नुकसान नहीं हो सकता, ना हम बीमार पड़ सकते हैं, ना हमें सर्दी जुकाम हो सकता है।